Assalamu alaikum, dear student. I hope all of you are fine. And today I have a new topic for all of you, which is your new novel. And as you know, we have completed two chapters of Modern Prose and Heroes, your book two. So I thought it's better to read something new today. So I decided to start your novel, which is Goodbye, Mr. Chips. I hope all of you have bought this novel. If not, then it's okay because you can read from here. So let's start reading of chapter 1. I will read and then meanwhile you will underline the difficult words, though I have also taken some words which can be difficult for you, but you also should check your vocabulary and you will ask me later on. And one thing you should remember, that I have some questions for you, and during this lecture I will be asking you anytime during this lecture. So be very attentive and be very vigilant and watch the complete lecture so that you can get all those questions which I'm gonna ask you. Okay, so let's start the reading. When you are getting on in years, but not ill of course, you get very sleepy at times, and the hours seem to pass like lazy cattle moving across a landscape. इस सेंटेंस में हम ये देखते हैं कि राइटर एज की बात कर रहा है, स्पेशली ओल्ड एज की, कि जब इंसान की एज ज़्यादा होती जाती है तो जो वक्त है वो एक लेज़ी कैटल या एक सुस्त मवेशी की तरह गुजरता है, बहुत स्लो हो जाता है, क्योंकि मे बी हमारे पास करने को कुछ ज़्यादा होता नहीं है. वी आर नॉट वेरी बिजी एज वी आर एज़ कम्पेयर टू वन वी आर यंग. सो यंग पीपल हैव मोर एक्टिविटीज़ टू डू, बट ओल्ड पीपल डोंट हैव सो मच टू डू. So that's why, maybe that's why time passes like a lazy cow. Okay, so it's about old age. It was like that for Chips as the autumn term progressed and the days shortened till it was actually dark enough to light the gas before call over. So it is now that you come across to the main character of this novel, which is Mr. Chips. He is the hero of this novel. Now he is talking about Mr. Chips ke liye, especially jab sardiyan shuru hoti hain to sham jaldi ho jati hai, andhera jaldi ho jata hai, itni jaldi ho jata hai ki call over yani ke school ki jo period ki bell hai uske baad hi usko bijli ka intezam, usko roshni ka intezam karna padta hai, gas light ka intezam karna padta hai. Wo ek teacher hai aur wo ek school jiska naam Brookfield hai uske paas rehta hai, उसमें जॉब करता है, और अभी उसके रिटायरमेंट का टाइम है. आफ्टर रिटायरमेंट वो स्कूल के पास एक घर में स्टे कर रहा है, तो वो उस स्कूल से इतना ज़्यादा एफिलिएटेड है कि वो अपना जो टाइम है, अपने डेज एंड नाइट्स हैं, जो आवर्स हैं, उसका जो एक अकाउंट रखता है वो स्कूल की बेल या स्कूल की रूटीन के साथ रखता है. दिन छोटे हो रहे हैं, शाम जल्दी हो जाती है, सर्दी का वक्त है तो वो जल्दी अपनी लाइट का बंदोबस्त करता है. For Chips, like some old sea captain, still measure time by the signals of the past. ऐसा नहीं है कि वो अपने पास कोई वॉच नहीं रख सकता, but he is habitual to have time. जैसे कि पुराने दौर में जो बहरी जहाज़ों के जो कप्तान थे वो एक टाइम रखते थे फिजिकल सिग्नल्स को लेके, तो वो भी कुछ ऐसा ही करता है. एक्सक्यूज मी, वो इसी तरह से कुछ ऐसे सिग्नल्स रखता है कि जिससे उसको ये अंदाज़ा हो जाए कि अभी शाम का वक्त है या अभी दिन का कौन सा टाइम है. एंड वेल ही माइट, फॉर ही लिव्ड एट मिसेस विकेट्स जस्ट अक्रॉस द रोड फॉर द स्कूल. वो स्कूल की दूसरी तरफ मिसेस विकेट, जो एक खातून है, उनके घर में स्टे करता है, उनके घर में रहता है, वो उसकी उनकी लैंड लेडी हैं. ही हैड बीन देयर मोर देन अ डेकेड. डेकेड बोलते हैं 10 साल के अरसे को, तो 10 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है कि वो वहाँ पे स्टे किए हुए हैं. एवर सिंस ही फाइनली गेव अप हिज मास्टरशिप. मास्टरशिप उसकी पोस्ट है जिसमें वो जॉब करता था उस स्कूल में. ही वॉज अ मास्टर देयर. इट वॉज ब्रुकफील्ड फार मोर देन ग्रीनविच टाइम दैट बोथ ही एंड हिज लैंडलेडी केप्ट. ग्रीनविच इज द प्लेस, इज द टाउन वेयर दे लिव.
लेकिन वो उस शहर के टाइम से ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं ब्रुकफील्ड के टाइम में, क्योंकि वो दोनों वक्त का अंदाज़ा कैसे लगाते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ब्रुकफील्ड स्कूल की जो बेल टाइमिंग है उसके लिहाज से वो अपने रूटीन को सेट करते हैं, वक्त का अंदाज़ा लगाते हैं। मिसेस विकेट चिप्स वुड सिंग आउट, मिसेस विकेट का नाम पुकारता है, इन अ जर्की हाई पिच्ड वॉइस, ऊंची आवाज़ में बुलाता है, और उसमें एक ताजगी होती है, ग्रेट डील ऑफ स्प्राइटलीनेस इन इट। यू माइट ब्रिंग मी अ कप ऑफ टी बिफोर प्रेप विल यू, क्या आप मुझे चाय का एक कप देंगे प्रेप से पहले, वो उनसे रिक्वेस्ट करता है एक तरह से कि मुझे चाय की ज़रूरत है। When you are getting on in years, it is nice to sit by the fire and drink a cup of tea and listen to the school bell sounding dinner. Call over, prep and lights out. He is sitting and he listens all the school bells and he adjusts his routine works according to the bells. क्योंकि जैसे मैंने बताया कि वो टाइम का अंदाज़ा स्कूल की रूटीन से लगाता है, तो अपने बाकी सारे काम भी उसी रूटीन में करता है। Chips always wound up the clock after that last bell, then he put the wire guard in front of the fire. अपनी घड़ी को चाबी देता है और फिर अपनी जो लाइट है वो अपने सामने, आग के सामने अपना सारा सामान रखता है, टर्न आउट द गैस, गैस को बंद करता है, कैरी द डिटेक्टिव नावल टू बेड, और फिर क्या करता है, एक बुक पकड़ता है, एक डिटेक्टिव नावल, ऐसा नावल होता है जिसमें जासूसी किस्म की मटेरियल होता है, जासूसी नावल कह सकते हैं। रेयरली डिड ही रीड मोर देन अ पेज ऑफ इट बिफोर स्लीप केम स्विफ्टली एंड पीसफुली, अभी वो एक सफ़ा भी नहीं पढ़ पाता, एक पेज भी कंप्लीट नहीं कर पाता कि उसको नींद आना शुरू हो जाती है। मोर लाइक अ मिस्टेक इंटेंसीफाइंग ऑफ परसेप्शन, वो अपनी परसेप्शन, ऐसा लगता है कि वो अपनी परसेप्शन को, अपना जो नज़रियात है उनको शार्प कर रहा होता है। देन एनी चेंजफुल एंट्रेंस टू अनदर वर्ल्ड, उसका पर्पज़ ये नहीं होता कि वो किसी दूसरी दुनिया में चला जाए, क्योंकि नॉर्मली जब हम बुक्स पढ़ते हैं तो हम दूसरी किसी दूसरी वर्ल्ड को एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं, लेकिन वो अपने जो नज़रियात हैं मे बी उनको इंटेंसीफाई करने के लिए सब कर रहा होता है। फॉर हिज डेज एंड नाइट्स वर इक्वली फुल ऑफ ड्रीमिंग बिकॉज ही इज़ अ डे ड्रीमर, वो दिन में भी और रात में भी ड्रीम्स देख सकता है, ही इज़ सो मच विद इन हिमसेल्फ कि उसको इस तरह की एस्केपिज्म की ज़रूरत नहीं है। सो हियर आई हैव अ क्वेश्चन फॉर यू, प्लीज़ नोट डाउन द क्वेश्चन योर सेल्फ। सो योर क्वेश्चन नंबर वन इज़ हु इज़ मिसिज विकेट, हु इज़ मिसिज विकेट, ओके। योर क्वेश्चन नंबर टू इज़ वेयर डिड मिस्टर चिप्स स्टे, दिस इज़ योर नेक्स्ट क्वेश्चन एंड नाउ वी विल मूव ऑन। ही वॉज गेटिंग ऑन ईयर्स, इंडीड एज डॉक्टर मैरीवेल सेड देयर वॉज रियली नथिंग दैट मैटर विद हिम। समटाइम्स अ पर्सन गेट्स इल, कभी कभी इंसान बीमार भी हो जाता है, वैसे ही मिस्टर चिप्स भी बीमार पड़ जाते हैं, तो उनको चेक करने के लिए डॉक्टर मैरीवेल आते हैं और वो क्या बोलते हैं उसके बारे में कि देर इज़ नथिंग पर्टिकुलर रॉन्ग विद हिम, उनके साथ कुछ खास ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। माई डियर फेलो यू आर फिटर देन आई एम, आप तो मुझसे भी ज़्यादा सेहतमंद हैं, मैरीवेल वुड से सिपिंग अ ग्लास ऑफ शेरी, वो ड्रिंक पीते हुए बोलते हैं। वुड ही कॉल्ड एवरी फोर्टनाइट और सो, जब भी व्हेन ही कॉल्ड एवरी फोर्टनाइट और सो, जब भी उनको 10-15 दिन के बाद आना पड़ता है मिस्टर चिप्स को चेक करने के लिए, तो हमेशा उनको यही बोलते हैं। यू आर पास द एज व्हेन पीपल गेट दीज हॉरिबल डिजीजेज, You're one of the few lucky ones who are going to die a really natural death. So he says about Mr. Chip's health that you are completely fine and you are at such age when other people, normal people can get sick, but there is nothing wrong with your health. You are perfectly fine. Aap bilkul theek hai. There is nothing to worry about. He is completely healthy. Only one thing that can harm you, that is of course if you die at all, अगर आपकी खुदा नहास्ता God forbid death होती है, तो in that case only आपको मौत आ सकती है। You are such a remarkable old boy that one never knows, आप इतने ज़्यादा गैर यकीनी हद तक सेहतमंद हैं और इतने ज़्यादा special हैं कि शायद ही किसी इंसान ने देखा हो, किसी कोई ऐसा इंसान। But when chips had a cold or when east winds roared over the fenlands, जब सर्दी का मौसम आता है और
ईस्ट विंड्स यानी ऐसी हवाएं, सर्द हवाएं चलती हैं. मैरी वेल वुड समटाइम्स टेक मिसेस विकेट असाइड इन अ लॉबी एंड विस्पर. सो मैरी वेल क्या करते हैं जब ऐसा मौसम आता है, मिस्टर चिप्स जब ऐसे वेदर में बीमार होते हैं, तो मिसेस विकेट को एक साइड पे लेके जाते हैं और उनको बोलते हैं, लुक आफ्टर हिम, यू नो हिज चेस्ट इज़ नॉट फाइन. उनका सीना ठीक नहीं है, लाइक उनको कोल्ड प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, सर्दी की वजह से वो बीमार हो जाते हैं. इट्स पुट अ स्ट्रेन ऑन हिज हार्ट. स्ट्रेन मतलब दबाव, दबाव पड़ना. तो ऐसी बीमारी से उनके दिल पे दबाव बढ़ जाता है. नथिंग रियली रॉन्ग विद हिम, ऐसा कुछ नहीं है उनके साथ, कोई ऐसा प्रॉब्लम, ओनली एनो डोमिना है, सिर्फ ज़्यादा एज का बढ़ जाना. दैट्स द मोस्ट फैटल कंप्लेंट ऑफ ऑल इन द एंड. लेकिन आमतौर पर यही चीज़ है जो उनके लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है, विच इज़ ओल्ड एज. एनोडोमिनाई बाय जोव, बाय जोव हम एक एक्सप्रेशन ऐसा होता है जिसमें हम बाय गॉड, जैसे कि हम बोलते हैं बाय गॉड, किसी को यकीन दिलाने के लिए जब स्ट्रेस करते हैं तो हम ये फ्रेज बोल सकते हैं. बॉर्न इन 1848 एंड टेकन टू द ग्रेट एग्जिबिशन एज अ टॉडलिंग चाइल्ड. अब वो उसकी बर्थ ईयर की बात करें, दैट ही वॉज बॉर्न इन 1848 एंड ही वॉज देर वॉज एन एग्जिबिशन विच ही अटेंडेड एज अ टॉडलिंग चाइल्ड, जब वो बहुत छोटे थे. नॉट मैनी पीपल स्टिल अलाइव कुड बूस्ट अ थिंग लाइक दैट. कोई भी उसकी एज का शख्स जिसने ये एग्जिबिशन अटेंड किया होगा इतने साल पहले, वो कभी भी इस चीज़ का के लिए बूस्ट ऑफ यानी कि शो ऑफ नहीं कर सकता, इस चीज़ पे प्राउड फील नहीं कर सकता, बिकॉज ही इज़ नॉट अलाइव. मिस्टर चिप्स लकीली हैज़ लिव्ड अ लॉन्ग लाइफ. बिसाइड्स चिप्स वुड इवन रिमेंबर ब्रुकफील्ड इन वेदर बाय टाइम. ओके, नाउ इट्स टाइम टू अंडरलाइन दिस. Who is Weatherby? This is your next question. I will be asking this question in the later lines. A phenomenon that was, Weatherby had been an old man in those days. 1870, easy to remember because of the Franco-Prussian War. ऐसी अच्छा आपने एक चीज़ देखनी है कि इस नॉवल में कुछ हिस्टोरिकल इवेंट्स भी हैं, हिस्ट्री भी है जो मिस्टर चिप्स ने अपनी आंखों से देखी है. ये ऐसी वॉर थी जो मिस्टर चिप्स ने उस दौर में देखी थी, एक्सपीरियंस की थी. चिप्स हैड पुट इन फॉर ब्रुकफील्ड आफ्टर अ ईयर एट मेलबरी. मेलबरी में स्टे करने के बाद उन्होंने ब्रुकफील्ड ज्वाइन किया था, विच ही हैड नॉट लाइक. मेलबरी एक ऐसा जॉब प्लेस थी जो उनको ज़्यादा पसंद नहीं थी, बिकॉज ही हैड बीन ड्रैग्ड देयर अ गुड डील. वो उनको काफ़ी ज़्यादा वहाँ परेशान किया गया था. बट ब्रुकफील्ड ही हैड लाइक्ड ऑलमोस्ट फ्रॉम द बिगिनिंग. But he was quite happy at Brookfield. उनको शुरू से यहाँ पर रहना अच्छा लगा था. He remembered that day of his preliminary interview. उनको अपना पहला इंटरव्यू याद है जब उनका ज्वाइनिंग इंटरव्यू था. It was sunny July, जुलाई का सीजन था, with the air full of flowers, scents. फिजा में फूलों की खुशबू थी and the plick plock of cricket on the pitch. Plick plock, जब कोई क्रिकेट खेलते हैं प्लेयर्स, तो उसकी जो आवाज़ आती है उसके लिए एक ये एक्सप्रेशन दिया गया है, plick plock. क्रिकेट खेली जा रही थी पिच पे. ब्रुकफील्ड वॉज प्लेइंग बार्नहर्स्ट. नो, ब्रुकफील्ड के प्लेयर्स खेल रहे थे बार्नहर्स्ट के प्लेयर्स के साथ, ऑपोजिट थे उनके ये टू टीम्स थी. एंड वन ऑफ द बार्नहर्स्ट बॉयज, अ चबी लिटिल फेलो, छोटा सा सेहतमंद लड़का, मेड अ ब्रिलियंट सेंचुरी. उसने सेंचुरी कंप्लीट की थी. क्वीर दैट अ लिटिल थिंग लाइक दैट वुड शुड स्टे इन द मेमोरी सो क्लियरली. Okay, there is one thing which is very special about Mr. Chips is that he has a very strong memory. He can remember things, he can remember events, he can remember people who he had met, might be quite years ago. Okay, so he had a very strong memory. Weatherby himself was very fatherly and courteous. He was a good person. He must have been ill, poor chap, for he died during the summer vacation before Chips began his first term. सो मिस्टर वेदरबाय, जिन्होंने उसका इंटरव्यू किया था, जिन्होंने उसको हायर किया था, वो काफ़ी बूढ़े थे और वो समर वेकेशन के दौरान ही उनकी डेथ हो जाती है. बट द टू हैड सीन एंड स्पोकन टू ईच अदर एनी वे. मगर मिस्टर चिप्स उनको जानते थे. चिप्स ऑफन थॉट एज ही सैट बाय द फायर एट मिसेस विकेट, वो उनके बारे में क्या कहते थे, आई एम प्रॉबली द ओनली मैन इन द वर्ल्ड हु हैज़ अ विविड रिकलेक्शन ऑफ ओल्ड वेदरबाय. विविड क्लियर रिकोलेक्शन, यादें. वो ये बोलते हैं मिसेस विकेट से कि मे बी आई एम द ओनली पर्सन जिनको मिसेस विकेट अच्छी तरह से याद है. इट वॉज़ अ फ्रीक्वेंट पिक्चर इन हिज माइंड
दैट समर डे विद अ सनलाइट, उनके जहन में एक तस्वीर थी जो उन्होंने टाइम गुजारा था मिस्टर वेदरबाई के साथ, कि एक दोपहर का वक्त था, सनलाइट आ रही है थ्रू द डस्ट इन द वेदरबाई स्टडी, वेदरबाई के स्टडी रूम में वो जाते हैं और वो क्या देखते हैं, उनको इवन ये भी याद है कि वहाँ पे कैसा इन्वायरमेंट था, खिड़की में से धूप आ रही थी और उसमें से डस्ट पार्टिकल्स भी उनको याद हैं। तो मिस्टर वेदरबाई क्या कहते हैं मिस्टर चिप्स को, यू आर अ यंग मैन मिस्टर चिपिंग उनका कंप्लीट नेम है, एंड ब्रुकफील्ड इज़ एन ओल्ड फाउंडेशन, एक पुरानी जगह है, एक कदीम जगह है, यूथ एंड एज ऑफन कम्बाइन वेल, यूथ अब वो बुला रहे हैं मिस्टर चिप्स को बिकॉज एट दैट टाइम ही वॉज क्वाइट यंग, और वो एज किसकी एज की बात कर रहे हैं, ब्रुकफील्ड की, विच वॉज अ एंशंट एंड ओल्ड इंस्टीट्यूशन। गिव योर इंथ्यूजियज्म टू ब्रुकफील्ड, आप अपनी ताजगी अपना जोश ब्रुकफील्ड को दें, एंड ब्रुकफील्ड विल गिव यू समथिंग इन रिटर्न, एंड डेफिनेटली यू विल गेट समथिंग एज अ रिवॉर्ड, आपको कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर मिलेगा जो अनफॉर्गेटेबल होगा। एंड डोंट लेट एनी वन प्ले ट्रिक्स विद यू, हियर ही गिव्स हिम अ टिप एज अ टीचर, वो उसको उनको बोलते हैं कि आप किसी को भी अपने साथ गेम्स ना खेलने दें। आई गैदर दैट डिसिप्लिन वॉज नॉट ऑलवेज योर स्ट्रॉन्ग पॉइंट एट मेलबरी, मुझे ऐसा पता चला है कि आपका जो डिसिप्लिन था वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था जब आप मेलबरी में थे। ओके सो वी विल स्टॉप हियर, एंड हियर टू आई विल गिव यू अ क्वेश्चन, वॉट एडवाइस मिस्टर वेदरबाई गेव टू मिस्टर चिप्स, वॉट एडवाइस मिस्टर वेदरबाई गेव टू मिस्टर चिप्स, वट वॉज द एडवाइस दैट मिस्टर वेदरबाई गेव टू मिस्टर चिप्स। ओके नाउ वी विल मूव फर्दर, वेल नो परहैप्स नॉट सर, नेवर माइंड यू आर फुल यंग, इट्स लार्जली अ मैटर ऑफ एक्सपीरियंस, कि इट्स ओके, यू डोंट नीड टू बी अनकम्फर्टेबल, इट्स ओके यू आर यंग एंड इट इज़ बाय द एक्सपीरियंस, आपको एक्सपीरियंस के साथ साथ आपका जो डिसिप्लिन है वो स्ट्रांग होता जाएगा। यू हैव अनदर चांस हियर, टेक अप अ फर्म एटीट्यूड फ्रॉम द बिगिनिंग, आप शुरू से ही थोड़ा फर्म थोड़ा सख्त अपना एटीट्यूड रखें स्टूडेंट्स के साथ, दैट्स द सीक्रेट ऑफ इट, इस तरह से आप इसमें सक्सेसफुल हो सकते हैं। Perhaps it was he remembered that first tremendous ordeal of taking prep, a September sunset more than half a century ago. उनको भी याद है कि किस तरह से वो सेप्टेम्बर के डेज थे और किस तरह से उन्होंने अपनी प्रेप ली, ऑलमोस्ट हाफ अ सेंचुरी अगो, 50 साल पहले की बात है कि प्रेप का टाइम है, बिग हॉल फुल ऑफ लस्टी बारबेरियंस, वो एक एडजेक्टिव यूज़ किया जा रहा है यहाँ पर उन बच्चों के लिए जो बहुत ज़्यादा नॉटी हैं, डिफ़िकल्ट टू कोप हैं, रेडी टू पाउंस ऑन द ऑन हिम एज देयर लेजिटिमेट प्रे, उन क्योंकि वो बच्चे हैं और दे सी अ न्यू टीचर कमिंग इन द क्लास रूम एंड दे सी दैट दे ही कैन बी आवर न्यू प्रे, कि हमारा शिकार होंगे। हिज यूथ फ्रेश कम्प्लेक्शन हाई कॉलर्ड, उनका जो कम्प्लेक्शन है वो बहुत ज़्यादा फ्रेश है बिकॉज ही इज़ यंग, हाई कॉलर्ड हैं, उन्होंने जो कॉलर पहना हुआ है उसको बड़ा एडजस्ट किया हुआ है, साइड विस्कर्ड, एक ऐसा फैशनेबल स्टाइल होता है आपकी मुस्टैश का, आपकी दाढ़ी का मुस्टैश का एक खास स्टाइल है, एट द मर्सी ऑफ 500 अनप्रिंसिपल्ड रफियंस टू हुम द बेटिंग ऑफ न्यू मास्टर्स वॉज अ फाइन आर्ट, तकरीबन 500 के करीब वहाँ जो बच्चे थे बदमाश बच्चे थे उनमें वो फंस जाते हैं और जिनका उनके पास एक फाइन एक ऐसा हुनर होता है कि नए आने वाले टीचर्स को वो थोड़ा परेशान करें, एंड समथिंग ऑफ अ ट्रेडिशन एंड दैट वॉज ऑल्सो अ ट्रेडिशन, ऐसा होता है जब समटाइम्स न्यू टीचर्स आते हैं तो कुछ बच्चे होते हैं ऐसे क्लास में जो टीचर को परेशान करते हैं, डिसेंट लिटिल बैगर्स इंडिविजुअली बट एज अ मॉब जस्ट पिटीलेस एंड इम्प्लेसिबल, अगर आप उन बच्चों को इंडिविजुअली देखें वन बाय वन देखेंगे तो दे विल लुक हार्मलेस, बड़े इनोसेंट से लगेंगे, बट एज अ मॉब वैन दे आर टुगेदर दे आर वेरी हार्ड ऑन पीपल, वो बहुत ज़्यादा नॉटी बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं। ओके सो वी विल स्टॉप हियर, नाउ आई विल गिव यू अ रेपिटेशन ऑफ माई क्वेश्चन दैट आई हैव आस्क्ड यू, हु वॉज मिसेस विकेट एंड वाई डिड वेयर डिड मिस्टर चिप स्टे, वेयर डिड मिस्टर चिप स्टे आफ्टर हिज रिटायरमेंट, एंड योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज Who was Mr. Weatherby and
What advice Mr. Weatherby give to Mr. Chips? So these are your questions which you have to answer, and to answer this question you must understand and you must listen to this lecture, and then you can ask me if you don't understand anything. And good luck, take care, stay healthy, stay safe, stay home. Allah Hafiz.